सिर्फ 10 या 12 मिनट। ये मैंने आपकी यूट्यूब पे वीडियो देखी थी, ठीक है। लिहाज ना लैके जा अच्छे होने लिहाज को लिया आ गया 6-7 घंटे करना आलू चने ला दे बंदे तेल से ये आ गया सुबह आ गया सुबह एक पैकेट पैसे दो ना आपको दे दो व्हाट्सएप 440 रुपये कटे चलो पैसे सादा गला फ्राई कंडा लाला प्लेट ही कटो आप 240 रुपये दे दो घंटे वाला पैक में यहाँ पे सूप लगाते हुए माशाल्लाह 26 साल हो गए। रात 9 बजे से लेकर रात 3:30 बजे। ये है चौंक रंगमहल में सीख सुबह बाजार।
480 रुपये। अली हाँ इधर आओ। अहमद कल आते अहमद आ गया पैसे भरा 3 घंटे के खाते पैसे भरा। ₹80 का प्याला बेचते थे ना, हम तब से खा रहे हैं। और हम इधर होते थे अपना रंग महल टी प्लाजा के सामने कामत सेंटर, ये हमारे गमसाए हैं ना, हम तब से पी रहे हैं। ये 2002 से शुरू हुए हैं हम इससे। ये अभी थोड़ी देर तक मार्केट बंद होगी, रश देखिएगा 9:30-10 बजे, क्योंकि लोग फारिग होकर घरों में अपने बच्चों को फैमिली को लेके भी रखते हैं। गाड़ियों की लाइन लगी होती है। जी बहुत अच्छा सूप है मलाई चिकन का। वो हम 2-3 साल से आ रहे हैं यहाँ खाने के लिए। बहुत अच्छा सूप है, बहुत मज़ेदार है। काफ़ी दोस्त आते हैं हम यहाँ खाने के लिए। हम करीब पार्क से आए हैं स्पेशल। बहुत अच्छी जायका भी बहुत अच्छा है। ये कि नशा है और हम ये नशा करते रहेंगे सारी ज़िंदगी, जब तक ये सब भाई हमारे साथ है इंशाअल्लाह। ये गर्म पानी में हमारे प्याले फेंकने का मकसद ये है, इसमें सारे जम्स बैक्टीरिया वगैरह वाश हो जाती है। हरी मिर्च नहीं वहाँ हो गया